आपके प्यारे बर्ड्स को भी बार बार एग बाइंडिंग होता है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि एग बाइंडिंग का जो मेनली कारण रहता है वो है कैल्शियम और मिनरल का डेफिशिएंसी। जो लोग घर में शौक में एक दो पेयर बर्ड पालते हो, मैं उन लोगों को कहूंगा आप लोग मेडिसिन का यूज ना करके आप लोग पेट्स एग का 100% प्योर एंड ऑर्गेनिक मिनरल ब्लॉक का यूज कर सकते हो, क्योंकि इसमें ब्लेंड है टोटल 12 टाइप के इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि कैटल फिश बोन, रॉक सॉल्ट, लाइमस्टोन, तुलसी पत्ता, नीम लीव्स, मोरिंगा लीव्स और भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स जो कि आपके प्यारे बर्ड्स को बहुत ही ज्यादा पसंद है। मेरे बर्ड्स को तो ये इतना ज्यादा पसंद है कि कुछ दिनों में इसका हालत ऐसे से ऐसा हो जाता है। और अगर आप भी इसे परचेस करना चाहते हैं तो सिंपली Amazon पे जाकर सर्च कीजिए पेट्स एग का मिनरल ब्लॉक और अपने बर्ड को एक हेल्दी ट्रीट दीजिए।